दोस्तों मिलिए जरा इस अतरंगी बच्चे से। दरअसल ये भाई साहब इस बच्चे को बोलते कि मैं तेरे को और तेरे बाप को भी मार। उसके बाद ये शख्स उस बच्चे के पिता को लकड़ी लेकर मारने लग जाता है। उसके बाद क्या था दोस्तों, इस बच्चा उस शख्स को ऐसी बातें बोलता है जिसको सुनकर आप अपनी हंसी नहीं रोक पाओगे। कार डीले तक जाएगी।